बोल हर हर महादेव की जय। जो गौ माता की जय, गंगा माता की जय, भारत माता की जय, सनातन धर्म की जय, विश्व का कल्याण हो। जय मेरी माँ शेरा वाली माता, जय मेरी माँ श्याम सुंदरी माता, कृपा दृष्टि बनाए रखना माँ सब। हेलो गाइस, हमना प्रणाम। कांता पडोला ब्लॉग में आपका स्वागत है। आइए, वो सब अपने घर में अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। आशा करती हूँ कि सब अपने घर में स्वस्थ रहें, मस्त रहें और व्यस्त रहें। ये कामना करते हैं भोले शंकर से सबको अपने घर में सुखी रखे। तो चलते हैं, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, अगली वीडियो में नहीं, आगे वीडियो में। किचन की शुरुआत करते हैं खाना बनाने की। और मैंने दाल लाई थी, दाल भर दी डब्बों में। काले चने, साबुत उड़द, मसूर और अरहर की दाल भर के धर दी ऊपर। और ये है मैदा, ये बेसन, इनको धरते हैं ऊपर। फिर आज बनाऊंगी उड़द दाल को मिक्सी में पीस के, और उसका चौंसा बोलते हैं, क्या बोलते हैं, हमारे में तो रिबड़ी हुई दाल बोलते हैं। अपने अपनी जगह कोई चौंसा बोलता है, कोई कुछ बोलता है। आज बनाऊंगी मैं दाल रगड़ के। चलते हैं, पहले धरती हूँ डब्बों को ऊपर, फिर मिलते हैं आप लोगों से। शुरुआत करते हैं। मैंने दाल पीस दी, ये पीस दी मैंने दाल, उड़द की दाल पहले धोई, फिर हल्का सा भूना, तब पीसी। बिगड़ धोए तो खाई ना जाती, फिर दवाई रहती है। यहाँ पे रख दी मैंने कढ़ाई में रख दिया मैंने तेल गरम करने के लिए। भीतर मेरा तेल गरम हो रहा है। यहाँ पर होगा हमारा प्याज। तेल गरम हुए, अब डाल देंगे इसमें प्याज। डाल देंगे हम इसमें दाल, जो मैंने पीसी है। दाल को मैंने धो के ही पीसा है, क्योंकि ये बाजार की दाल है, तो ये दवाई होती है इसमें, इस मारे मैंने ये धोई है थोड़ी सी। इसको थोड़ी सी देर भून लूँगी।
इसमें पानी। पानी डालना है इसमें, बहुत ज़्यादा पानी ये पकेगा भी। दाल कच्ची दाल है तो गलेगी, इसमें मैंने इसमें पानी डाल दिया। इसको धर देंगे ऐसे ही। तब तक कर लेती हूँ मैं चावल साफ। इसको बीच में चलाते हुए रहना है ताकि ये नीचे न लगे। क्यों दाल है ना पिसी हुई, तो नीचे लगने का भी डर रहता है। जैसे भाणों को चलाते हैं ना, इसलिए इसको भी बार बार में चला दूँ। ट्रेन में कई बार चला दिया बीच में, मैं काम भी करती रही, इसको भी चलाती रही। बर्तन धर के सारे समेट के जब मुझे सुबह के वो सारे मैंने पहुँच के धर दिए। उनका साथ सेवा है, उनका पानी नहीं टपकता जल्दी से, फिर पहुँच के धरने पड़ते हैं। इधर मैंने चावल भी धर दिए। चलते हैं, अभी तक टाइम है बहुत। ये बन गया हमारा चौसा, तैयार हो गया बन के। खाएंगे आज चौसा भात। चौसा कह लो या रिकड़ी हुई दाल कह लो, हमारे में तो रिकड़ी हुई दाल कहते हैं, कहीं कहीं जगह चौसा भी कहते हैं। चलते हैं, अब बाहर लग गई अब धूप। सुबह हो रही थी बारिश और अब तो धूप लग गई। यहाँ पे हो गया दिन का खाना वाना का ख़त्म। अब रात का आ गया टाइम जोत बत्ती का। तो इसमें जोत बत्ती करके मैं जा रही हूँ अपनी तुलसा माता में जोत रखने ऊपर छत में, क्यों हम रोज़ रखते हैं तुलसा माता में। और वैसे भी इस समय तो अंधेर में लगे हैं, तो इसमें तो ज़रूरी जलाना चाहिए अंधेरे में, क्यों उजाला करना चाहिए। तो मैं जा रही हूँ ऊपर छत में अपनी तुलसा माता पे जोत जलाने के लिए। तो चलिए मेरे साथ आप लोग भी छत पे। बारिश के हल्के हल्के से बूंदाबांदी हो रही हैं। तो अभी मैं पहुंच गई, जहाँ जला रही हूँ मैं अपने तुलसा माता में। धूप बत्ती लगा रही हूँ, जोत जला दी, धूप बत्ती लगा रही हूँ। और बस ये थी मेरे आज की वीडियो। करते हैं वीडियो को यहीं पे एंड, तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। और यहाँ पे मैं वॉइस ओवर से बोल रही हूँ, क्योंकि ऊपर छत में आवाज़ आ रही थी चारों तरफ से। तो मैंने फिर आवाज़ बंद कर दी, क्यों चारों तरफ से आवाज़ आ रही थी ज़ोर ज़ोर से। तो मैंने बंद कर दी, क्यों रात शाम के टाइम था, वैसे भी लोग सब कोई बाहर दूर रहते हैं, घूमने रहते, कोई छत पे कोई बाहर ग्रिल पे, तो आवाज़ कर रहे थे बहुत ज़्यादा। तो चलते हैं, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। और वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और जो नए हों चैनल पे तो सब्सक्राइब करना। खाली देखना नहीं है, सब्सक्राइब भी करना है। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। बाय बाय।